हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू इंस्टॉल एसएसडी इन पीसी। तो दोस्तों, अगर आपके पीसी की परफॉर्मेंस काफ़ी स्लो हो गई है, यानी कि विंडो लोड होने में काफ़ी टाइम लगता है या उसके बाद में जो हम काम करते हैं वो भी काफ़ी स्लो होता है, तो उस केस में पीसी की परफॉर्मेंस को बढ़ाने का एक बेस्ट ऑप्शन है एसएसडी। यानी कि हम हार्ड डिस्क को हटा के इसकी जगह एसएसडी को लगाएंगे और इसके पार्टीशन क्रिएट करेंगे और इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। और एसएसडी लगाने से हमारे पीसी की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी फास्ट हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये एक पीसी है जिसमें एक हार्ड डिस्क ऑलरेडी लगी हुई है। इस हार्ड डिस्क को हम निकाल देंगे और इसकी जगह एसएसडी को इंस्टॉल करेंगे। चलिए पहले इस हार्ड डिस्क को बाहर निकाल देते हैं। तो दोस्तों, आप देख रहे हो साइड में तो पेज लगे हैं, इनको खोल लेंगे। दूसरा सब इसको भी खोल लेंगे। इस तरीके से हार्ड डिस्क को बाहर निकाल लेंगे और इसकी साटा केबल और पावर केबल दोनों को हटा देंगे। ये दोस्तों हार्ड डिस्क हमने निकाल दी। अब इसकी जगह हमने एसएसडी को लगाना है। तो दोस्तों, ये है क्रूशल की 500 GB की एसएसडी जो कि हम इस पीसी में लगाएंगे। दोस्तों, ये है क्रूशल 500 GB जो कि 2 साल की वारंटी साथ में आती है। तो इसको हम इस पीसी में लगाएंगे। तो दोस्तों, इसको कहाँ पे लगाना है आपने डिसाइड करना है अपने कैबिनेट के हिसाब से। आप इसको साइड में भी कहीं पे माउंट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे कोई अगर ये होल इसके दोनों मैच कर जाते हैं, यहाँ भी लगा सकते हैं। अगर यहाँ लगाने के लिए कोई जगह नहीं है तो कैबिनेट के नीचे की साइड में यहाँ पे 4 होल दिए हुए हैं, यहाँ पे इसको हम लगा देंगे इस तरीके से। इस तरीके से इसको लगा के इसकी नीचे की साइड 4 स्क्रू लगेंगे। होल को मैच करके 4 स्क्रू हम लगा देंगे, उसको टाइट कर देंगे। दोस्तों, जब ये स्क्रू हम टाइट करेंगे, इनको ज़्यादा टाइट नहीं करना, हल्का सा टाइट करना है। ज़्यादा टाइट करने से कई बार डिस्क में प्रॉब्लम आ जाती है।
दोस्तों इस प्रकार से हमें SSD को यहाँ पे माउंट कर देना है कैबिनेट के बिल्कुल नीचे इन लोग बेस पे, जहाँ पे कि ये 4 होल दिए गए हैं, चारों को स्क्रू से टाइट कर देंगे। और दोस्तों क्या करेंगे, हम हार्ड डिस्क को SATA केबल से कनेक्ट करेंगे, सॉरी SSD को SATA केबल से कनेक्ट करेंगे। ये उसमें कट बने हैं, इसको उससे मैच करके इस तरीके से लगा देंगे और SSD को पावर भी देंगे SATA पावर केबल से। हमने SSD को माउंट कर दिया और उसको पावर भी दे दी और SATA केबल ही कनेक्ट कर दी। तो चलिए आगे वीडियो में देखते हैं कि इसके पार्टीशन कैसे क्रिएट करने हैं और इसमें विंडो कैसे इंस्टॉल करनी है। तो फ्रेंड्स हमने पीसी में SSD इंस्टॉल कर दी है। अब हम इसके पार्टीशन क्रिएट करेंगे और इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। तो विंडो इंस्टॉल करने के लिए हमें सबसे पहले सेटअप में जाना पड़ेगा और वहाँ जाके बूट ऑर्डर चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए पहले सेटअप में चलते हैं। पीसी को ऑन करते ही F2 बटन कंटिन्यूसली प्रेस करेंगे। तो दोस्तों हम सेटअप में आ चुके हैं और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे MIT सिस्टम, बायोस फीचर्स, प्रिफेरियल्स, पावर मैनेजमेंट और सेव एंड एग्जिट। तो यहाँ पर हमने जाना है बायोस फीचर पे। बायोस फीचर में जाकर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे है बूट ऑप्शन प्रायोरिटीज। तो बूट ऑप्शन 1 में जाके हम एंटर मारेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने क्या करना है कि अगर आप पेन ड्राइव से विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं तो पेन ड्राइव को फर्स्ट बूट ऑप्शन में रखना है। अगर आप DVD से विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं तो DVD को फर्स्ट ऑप्शन बूट में रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक्सटर्नल DVD से विंडो इंस्टॉल कर रहा हूँ, तो मैंने अटैच कर रखी है। तो HP की जो कि HP की है, तो उसको हम फर्स्ट बूट में लेंगे। तो जिसको भी फर्स्ट बूट में लेना है वहाँ पे आके हम एंटर मार देंगे। तो आप देख रहे होंगे कि बूट ऑप्शन 1 के सामने HP का CD ड्राइव शो हो रहा है। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, जो हमने एक्सटर्नल DVD लगाया है उसमें विंडो 10 की CD को लगाएंगे। तो दोस्तों विंडो 10 की जो CD हमने DVD राइटर में लगा दी है और अब हम F10 प्रेस करेंगे और यहाँ पे यस पे एंटर मार देंगे। अब सिस्टम द्वारा रीबूट होगा और CD या DVD को फर्स्ट बूट ऑप्शन में लेगा और विंडो इंस्टॉल हमारी शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट कर देंगे और यहाँ क्लिक करेंगे इंस्टॉल नाउ। सेटअप इज स्टार्टिंग। और दोस्तों यहाँ पे जो भी उन्हें विंडो इंस्टॉल करनी है, विंडो 10 होम या विंडो 10 प्रो, उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम विंडो 10 होम को इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पे एक्सेप्ट पर क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन लेंगे कस्टम इंस्टॉल विंडो ओनली एडवांस।
इस पर क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पे आगे हम SSD की जो पार्टीशन है वो क्रिएट करेंगे। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक ही पार्टीशन दिखा रहा है जो कि है 465 GB का, यानी कि 500 में से 465 दिखा रहा है, बाकी का जो स्पेस बचा है वो सिस्टम यूज़ करता है। अब इस एक पार्टीशन को हमने 2 पार्टीशन बनाने हैं। आप 3 भी बना सकते हो, लेकिन क्योंकि ये 500 GB है तो 2 पार्टीशन ही बहुत हैं, एक विंडो के लिए और एक डाटा के लिए। तो पार्टीशन क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और न्यू पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपने वो अमाउंट देना है जितने का एक पार्टीशन क्रिएट करना है। दोस्तों विंडो के लिए कम से कम 150 GB का स्पेस तो चाहिए, क्योंकि आजकल काफ़ी सॉफ्टवेयर लोड करने पड़ते हैं, इंस्टॉल करने पड़ते हैं। तो हम एक पार्टीशन 150 GB का बनाएंगे। तो यहाँ देखेंगे 150, उसके बाद 3 0, 1 2 3, यानी कि 1,50,000 MB मतलब 150 GB। और यहाँ पे हम अप्लाई कर देंगे और यहाँ कर देंगे ओके। तो दोस्तों अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे 3 पार्टीशन दिखा रहा है। एक है 549 MB का जो कि सिस्टम रिजर्व है, यानी कि सिस्टम यूज़ करता है। दूसरा हमारा बना है 145.9 GB का, और तीसरा जो है हमारा है 319.3 GB का। और इसका भी एक पार्टीशन कर देंगे। इसको क्लिक करेंगे और न्यू पे क्लिक कर देंगे, यहाँ कर देंगे अप्लाई। तो दोस्तों हमारे 2 पार्टीशन तैयार हो गए, पहला 145.9 GB का और दूसरा 319.3 GB का, ये डाटा के लिए। आगे बढ़ने से पहले यहीं पर भी एक बार इनको हम फॉर्मेट कर लेंगे। फॉर्मेट करने के लिए क्या करेंगे, पार्टीशन पे क्लिक करेंगे और फॉर्मेट कर देंगे और यहाँ ओके कर देंगे। फॉर्मेट हो गया। अब इसी तरीके से दूसरे को भी कर लेंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट, ओके। तो ये भी फॉर्मेट हो गया। अब हमने विंडो इंस्टॉल करनी है, तो उसके लिए हम 145.9 GB वाला जो ड्राइव है वो सेलेक्ट करेंगे और इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। तो इसको सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि ये जो अभी काउंटिंग शुरू हो गई ये 100 तक जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर सिस्टम रिस्टार्ट होगा।
दोस्तों यहाँ पे आपने कोई एंटर नहीं मारना, नहीं तो प्रोसेस दोबारा शुरू हो जाएगा। यहाँ पे भी एंटर नहीं मारना, कुछ नहीं करना। यहाँ पे दोस्तों में जाना है इंडिया। इंडिया यहाँ कर देंगे यस, और यहाँ पे भी इंग्लिश इंडिया को सेलेक्ट करेंगे और यस कर देंगे। इसको स्किप कर देंगे, इसको भी स्किप कर देंगे। स्किप फॉर नाउ पे क्लिक करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपने यूज़र नेम डालना है, यानी कि जो पर्सन इस कंप्यूटर को यूज़ करेगा उसका नाम डालना है। तो यहाँ पे हम प्रिंस डाल देते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसको छोड़ देंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप यस भी कर सकते हैं और नो भी, तो यहाँ पे मैं नो कर दूंगा। इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। ऑलमोस्ट देयर। तो दोस्तों ये हमारी विंडो 10 इंस्टॉल हो चुकी है। तो दोस्तों इसको एक बार से रिस्टार्ट करते हैं सिस्टम को। एक बार इसको शट डाउन कर देते हैं। अब इसको दोबारा से स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों आपने देखा विंडो जो लोड होने का जो टाइम था बिल्कुल ही मात्र 5 या 10 सेकंड में हमारी विंडो 10 जो है वो लोड हो गई। जबकि हार्ड डिस्क में यहाँ पे काफ़ी टाइम लगता है और वो ऐसे वो चक्री घूमती रहती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपने देखा कि हमने पीसी में एसएसडी लगाई, उसके पार्टीशन क्रिएट किए और उसमें विंडो इंस्टॉल की, जिससे कि हमारी पीसी की परफॉर्मेंस काफ़ी फास्ट हो गई। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।